कहाँ जा रहा है? बस यार मम्मी थक गया, सोने जा रहा हूँ। ठीक है। दरवाजा क्यों बंद कर रहा है? आप लोग देख लो, फिर आवाज आएगी अंदर। कोई नहीं, हम वॉल्यूम कम कर लेते हैं, दरवाजा खुला रहने दे। अरे आप लोग देख लो ना यार, गेट ही तो बंद कर रहा हूँ। हाँ तो क्यों कर रहा है जब हम आवाज कम कर रहे हैं? और आवाज क्या, हम तो बंद कर देंगे टीवी, तेरे साथ देख रहे थे हम तो। तो अगर मैं दरवाजा बंद कर रहा हूँ तो इसमें दिक्कत क्या है? ये इसीलिए तो लगवाया ना, ताकि इसे बंद कर सके, खोल सके। तो हमसे ही बंद करेगा इसको? कोई तेरी शादी हो गई जो गेट बंद कर करके सोएगा? अरे तो किसी को कुछ पर्सनल स्पेस भी चाहिए हो सकती है यार। मम्मी की कैसी बातें हैं। वाह, पर्सनल स्पेस चाहिए? हमारा तो पर्सनल कुछ भी नहीं है, हमारे तो फोन का लॉक तक तुम्हें पता होता है। और इसके फोन में तो ऐसा लॉक है कि 7 तालों की तिजोरी खुल जाए, इसका फोन नहीं खुलने का। क्या है यार, एक गेट बंद करने पे कितना हंगामा कर दिया आप लोगों ने। हाँ, हम ही करते हैं हंगामा, तू तो शांति का दूत है। एक उम्र में माँ बाप बुरे लगने ही लग जाते हैं, तभी गेट बंद होते हैं। अरे यार लो लो लो, इसे पूरा खोल दिया और इसे दरवाजे को ना उतरवा दो, क्योंकि इसका कोई काम तो है नहीं। हाँ, इसे उतरवाऊंगा और बैंक के लॉकर रूम का जो इतना मोटा दरवाजा होता है ना, वो लगवाऊंगा तेरे रूम के बाहर। ना तुझे हमारा पता लगेगा ना हमें तेरा पता लगेगा। पूरे दिन से मैं इनके साथ था, सोते टाइम अगर मैं दरवाजा बंद भी कर रहा हूँ तो क्या दिक्कत है? हाँ हाँ, बड़बड़ा ले और बड़बड़ा ले।